जिनको कई सालों से आईबीएस की प्रॉब्लम है, उनमें से कई लोगों को एंग्जाइटी की प्रॉब्लम हो जाती है, नींद आना बंद हो जाता है। तो जिन्हें भी नींद की दिक्कत हो जाएगी तो उनको धीरे धीरे क्या होगा, बेचैनी होगी। और जैसे जैसे उनकी बेचैनी बढ़ेगी तो उनका जो लंग्स है वो थोड़ा सा श्रिंक होने लगता है, और इनका जो डायाफ्राम होता है वो भी श्रिंक होने लगता है। तो ऐसे लोगों को क्या होता कि वो किसी से बात करेंगे तो ऐसा लगेगा कि वो हकला रहे हैं। दूसरा क्या होगा कि वो उनकी जो सांसें बिल्कुल छोटी हो जाएंगी, ठीक है, लगेगा कि उनकी सांस फूलती रहती है, किसी से बात करने का मन नहीं करेगा, पूरा दिन बेचैन रहते हैं। तो ऐसे लोगों के लिए ये वाला प्राणायाम बहुत ही ज़बरदस्त है। कैसे करना है देखो, पहले सांस भरो और आपको छाती पे सांस को एकदम रोक के रखना है 10 सेकंड तक। 10 तक गिन लो। 10 सेकंड तक चेस्ट में फुला के रखे। उसके बाद आप जो है 10 सेकंड पेट के ऊपर श्वास को फुला के रखना है, फिर मुंह से छोड़ देना है, हा करके छोड़ देना, पूरा मुंह खोल के बिल्कुल श्वास को निकाल देना है बाहर। उसके बाद फिर वापस श्वास भरिए, श्वास भर के छाती में श्वास को रोकिए 10 सेकंड तक। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। पेट में ले जाओ, पेट में भी ऐसा ही 10 सेकंड। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। फिर छोड़ देना है मुंह से। हाँ, इस तरह से ये वाली ब्रीथिंग क्या करेगी कि आपका जो डायाफ्राम है उसको जो श्रिंक हो गया है उसको भी ठीक करेगा, और लंग्स की जो आपको श्वास की तकलीफ़ हो गई है, सांस फूलता है, नींद की दिक्कत हो गई है, उस सब चीज़ों को बहुत ज़बरदस्त तरीके से ये हील करता है। और बहुत ही जल्दी अगर ये आप घर पे करेंगे, लगभग 20-25 बार भी आप घर पे करेंगे रोज़, तो आपको नींद की समस्या जो है बहुत ही जल्दी कम हो जाएगी। और ये जो एंग्जाइटी की प्रॉब्लम बताया आपको, लंग्स आपका बिल्कुल श्रिंक हो जाता है, डायाफ्राम श्रिंक हो जाता है, तो वो सब चीज़ें आपकी ठीक होने लग जाएंगी। ठीक है दोस्त।